अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड, उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। आज 12:03 हो चुके हैं और नाइट कंक्रीट आज चल रही है लेट नाइट तक। आज कंक्रीट जो थोड़ी लेट शुरू हुई थी तो इस वजह से आज 12:03 हो गए, अभी भी कंक्रीट चल रही है हमारी इन प्रोग्रेस। तो ये 10 मीटर वाली टनाज़ा मिक्सर लगी हुई है कंक्रीट पंप पे। ये 56 मीटर वाला पंप लगा हुआ है। ये हाइट ज़्यादा थी तो अभी तकरीबन ये चला गया है 10th फ्लोर पे। हम कंक्रीट कर रहे हैं कॉलम की। इस जगह पे कंक्रीट हो रही है, ऊपर ये कॉलम लगे हुए हैं, 2 शेर वालें लगी हुई हैं इसी जगह पे। तो इस जगह पे हम कंक्रीट कर रहे हैं ये इस होटल की।